सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका होस्ट राजा नदीम। आज अनबॉक्सिंग लेकर आए हैं एल एक्सप्रेस से नीचे चल के लिए। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ओपन का इसको ना जल्दी जल्दी ओपन कर लेते हैं, इसको देख लेते हैं इसमें क्या क्या और क्या क्या कंटेंट मिलेगा इसमें। इसको ये ओपन कर लेते हैं। मैं इस साइड से वहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ये देखते हैं इसमें क्या क्या है। इसको ऊपर रख देते हैं इसको। इसमें एक आपको बैटरी मिल जाती है इसमें, और इसमें चार्जर होगा। इस पहले लाइट को खोल ओपन कर लेते हैं, इसमें क्या क्या पड़ा हुआ है। आइए इसको ओपन कर लेते हैं। ये देख सकते हैं, ये बुक ये हमारे काम की नहीं है। ये वारंटी कार्ड नहीं, क्या क्या है इसका। ये इसको ऊपर रख दें। ये एलजी लाइट जो मैंने चैनल से परचेज की है। ये इसमें देख लेते हैं और क्या क्या क्वांटिटी इसमें पड़ा हुआ है। 2 मोड मिल जाते हैं इसके, ये देख सकते हैं आप। ये एक स्टैंड मिल जाता है, लगा सकते हैं आप। और इस बॉक्स में कोई चीज़ नहीं मिलती है आपको। बैटरी इसको ओपन कर लेते हैं। इसमें क्या क्या हाँ, ये बैटरी चार्जर और इसी डेटा केबल इसकी। इसी केबल में जो चार्ज हो जाता है इसमें। सॉरी, ये बैटरी इसकी। बैटरी ओपन कर लेते हैं। बैटरी इसकी, ये इसकी बैटरी। ये देख सकते हैं कितने की है। 2200 mAh की बैटरी है इसकी। ये देख सकते, ये कम से कम 2-3 घंटे 3 घंटे कम से कम चल जाएगी आराम से। आप बैकअप दे देगी आपको। 2 मोड है, अपने ट्राईपॉड में लगा सकती है इसको। ये दूसरी लाइट जोड़ सकते हैं इसके साथ। ये इसको दिया गया है, ये मोड दिया गया है दूसरा। अपने ट्राईपॉड पर लगा सकते हैं। ये इसके साथ भी लगा सकते हैं आप। इसके साथ भी लगा सकते हैं। ये देख सकते हैं आप। मैं दिखा देता हूँ। अपने डीएसएलआर पर भी आप लगा सकते हैं इस लाइट को। कोई भी फंक्शन आप करते हो, कोई सालगिरह का हो, कोई शादी का हो, कोई भी फंक्शन हो, आप आराम से इसको लाइट को अपने हैंडी पर लगा सकते हैं। मेरे पास हैंडी नहीं है। ये देख सकते हैं, ये मोड है। ये उसकी केबल जो चार्ज हो जाता है। ये आपको मिल जाता है बैटरी चार्ज करने के लिए। ये देख सकते हैं, यहाँ से लगेगा। ये यहाँ से चार्जिंग दिखाएगा कितनी चार्जिंग हो चुकी है, कितनी 100% है, कितनी आपको दिखाता रहेगा। ये देख सकते हैं। ये देख सकते हैं, ये ऑन ऑफ का है। ये बटन है इसका ऑन का, ये ऑफ का। ये बैटरी दिखाएगा कितनी बैटरी है इसकी। ये देख लेते हैं कितने कलर होंगे। ये कंटेंट मिला था मुझे, तो देख लेते इसमें क्या क्या है। ये बैटरी लगा दिया इसकी। आइए देख लेते हैं और इसमें किस्सा चलेगी। ये देख लेते हैं इसको। यहाँ से आप इसको फिक्स कर सकते हैं। ये यहाँ से आप फिक्स कर लें इसको, और कहीं भी आप ये ले जा सकते हैं। आइए मैं इसको ऑन कर लेते हैं कुछ मरतबा। ये देख सकते हैं बैटरी इसकी कितनी है। ये देख सकते हैं आप। ये है वाइट कलर, ये वाइट है बिल्कुल। इसमें और कितने एक और होगा, ऑरेंज कलर होगा इसमें। मैं आपको दिखा देता हूँ। हाँ, एक ऑरेंज कलर है इसमें। पैनल अच्छा मिल जाता है आपको, देख सकते हैं आप। मैं आपको और दिखाते हैं। ये देख सकते हैं वाइट हो चुका है। वहाँ से आप इसको कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं यहाँ से। ये देख सकते हैं पैनल के ऊपर कम तेज़ भी हो जाती है रोशनी। मंदम ये देख सकते हैं। ये मंदम हो चुकी है, ये फास्ट हो चुकी है।
ये देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका होगा, ये देख सकते हैं ऑरेंज कलर है, ये देख सकते हैं दोनों कलरों में है, एक वाइट है एक ऑरेंज है। आप यूट्यूब पर काम करते हैं, आप इस तरह की आपकी लाइट की जरूरत पड़ती होगी, आप वहाँ से मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर परचेज भी कर सकते हैं AliExpress पे। ये देख सकते हैं आप। मैं आपको बाहर का व्यू दिखा देता हूँ, इसमें मैं अपने ट्राईपॉड पर फिट कर लेता हूँ, आपको बाहर का व्यू दिखा लेता। रात का टाइम हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि यूरोप में अभी मेरे पास टाइम हुआ होगा 3 का टाइम हो चुका होगा, क्यों मैं अभी काम से आया हूँ, मैंने कहा इसकी अनबॉक्सिंग कर लूँ क्योंकि आज ही मुझे मिली थी, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देख सकते हैं मैं ट्राईपॉड पर इसको फिट कर लिया है, मैं आपको दिखा देता हूँ इसको बाहर गए इसमें कितनी की रोशनी होगी। बाहर देख सकते हैं अंधेरा पड़ा हुआ है, ये देख सकते हैं लाइटें गाड़ियाँ नीचे खड़ी हुई हैं। मैं इसको लाइट को ओपन कर लेता हूँ एक मरतबा आपको दिखाने के लिए। ये देख सकते हैं नीचे, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपको दिखाई दे रही है गाड़ियाँ नीचे खड़ी हुई हैं। ये देख सकते हैं मैंने लाइट जो है तेज कर ली है, ये देख सकते कम ही हो जाती है। ये देख लें एक ऑरेंज कलर है एक वाइट कलर है, देख सकते हैं इसकी बैटरी अभी तक नहीं पता लगा कितनी होगी कितनी नहीं होगी। ये देख सकते हैं आप, ये थी मेरे पास आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए। ये देख सकते हैं आप मेरे पास लाइट जो आई हुई है, इसको मैं ऑफ कर लेता हूँ क्योंकि इसे मैंने ऑफ करने हैं। अभी तक आपने देव टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दो में याद रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।